we will study the versatile nature of carbon. As we all know, carbon has 4 valence electron in its outermost shell. ठीक है, तो 4 outermost shell में valence electrons हैं, तो इसका मतलब ये है कि इसको 4 और इलेक्ट्रॉन चाहिए तभी ये अपनी नियरेस्ट नोबल गैस कन्फिग्रेशन को एक्वायर कर पाएगा. ठीक है, एंड इससे पहले जब भी हमने पढ़ा था तो हमने यही पढ़ा है कि 3 से ज़्यादा नहीं हो सकता है. तो ये पहला ऐसा एलिमेंट है जो कि 4 की वैलेंसी को शो कर रहा है, दैट इज टेट्रा वैलेंसी एग्जिबिट कर रहा है. ठीक है, तो कार्बन की सबसे पहली एंड खास प्रॉपर्टी क्या है? इट एग्जिबिट टेट्रावैलेंसी. ठीक है, कार्बन इज अ टेट्रावैलेंट. ठीक है, यानी कि इसकी वैलेंसी कितनी है? 4. ठीक, तो देखिए सबसे पहले अ कार्बन एटम हैज 4 इलेक्ट्रॉन्स सिंस 1 कार्बन एटम. दैट मीन्स कि एक कार्बन एटम को अगर स्टेबल होना है तो उसको 4 और इलेक्ट्रॉन चाहिए, तब जाकर इसकी वैलेंसी कंप्लीट होगी. ठीक है, तो इट रिक्वायर्स 4 इलेक्ट्रॉन्स टू अचीव 8 इलेक्ट्रॉन इनर्ट गैस स्ट्रक्चर. ठीक है, तभी वो स्टेबल हो पाएगा, नहीं तो नहीं हो पाएगा. देयरफॉर द वैलेंसी ऑफ द कार्बन, इसीलिए कार्बन की वैलेंसी क्या हो गई है? 4 हो गई. दैट मीन्स टेट्रा वैलेंसी देखने को मिल रही है, जो कि अभी तक पॉसिबल नहीं थी. ठीक है, जो कि कार्बन में हमें देखने को मिल रही है. जैसे कि एग्जाम्पल में लिखा हुआ है, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड का नाम दिया गया है मीथेन. जब आप इसको पढ़ोगे 11th क्लास में जाकर, क्योंकि इस साल तो आपको सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स नहीं पढ़ने हैं, बट 11th में आपको पढ़ना रहेगा, तो उसमें आपको डिटेल में पढ़ाया जाएगा कि क्या है मीथेन, देन एल्केन्स, एल्काइंस, एल्कीन. तो ये आपका सबसे सिंपलेस्ट हाइड्रोकार्बन है. ठीक है, एक कार्बन का होता है, एंड एक कार्बन देखो आप यहाँ पर कितने हाइड्रोजन के साथ कंबाइन है? 4. 4 क्यों? क्योंकि कार्बन को स्टेबल होने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन्स चाहिए रहते हैं? 4. ठीक है, तो ज़रा आप इसका एक बार देख लो कैसे कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म हुआ होगा. ये कार्बन है, इसमें 4 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना. ठीक है, अब देखो हाइड्रोजन एटॉमिक नंबर कितना होता है? 1. दैट मीन्स इलेक्ट्रॉन कितने? 1. ठीक है, अब इसको स्टेबल होने के लिए कितने चाहिए? अपनी नियरेस्ट नोबल गैस कन्फिग्रेशन. हाइड्रोजन, हीलियम. हीलियम इज अ नोबल गैस. ठीक है, तो हीलियम जो है वो स्टेबल होता है क्योंकि उसके शेल में कितने होते हैं? 2 इलेक्ट्रॉन्स. ठीक है, तो ये स्टेबल है, तो ये अपनी नियरेस्ट नोबल गैस को अप्रोच करना पसंद करेगा. ठीक है, तो इसने क्या किया? इसने 2 इलेक्ट्रॉन्स शेयर कर लिए इसके साथ. ठीक है, तो कार्बन को 1 2 3 4 एक 5 एक हाइड्रोजन से मिल गया, तो अभी भी 5 ही हुए. स्टिल इट रिक्वायर्स 3 मोर इलेक्ट्रॉन्स, तो एक और हाइड्रोजन को ऐड कर लेगा. ठीक है, तो इसने भी शेयरिंग कर ली. ठीक है, फिर यहाँ से एक और हाइड्रोजन आएगा. ठीक, एंड यहाँ से नीचे से एक और हाइड्रोजन. तो देखो यहाँ पे हाइड्रोजन भी आपका स्टेबल हो गया है, अपनी नियरेस्ट नोबल गैस कन्फिग्रेशन को उसने अचीव कर लिया है. एंड कार्बन ने अपनी नियरेस्ट नोबल गैस कन्फिग्रेशन यानी कि नियॉन को अचीव कर लिया है. नियॉन की क्या होती है? 2,8 होती है ना. अब यहाँ पर भी उसका वही हो गया. ठीक है, तो देखो 1 2 3 4 5 6 7 8. ठीक है, तो इस तरह से एक कार्बन को स्टेबल होने के लिए 4 इलेक्ट्रॉन की जरूरत पड़ती है. दैट इज व्हाई इट इज टेट्रावैलेंट. ठीक है, नाउ नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज कैटिनेशन. नाउ कैटिनेशन का क्या मतलब होता है? ठीक है, तो देखिए कैटिनेशन मतलब होता है सेल्फ कॉम्बिनेशन. आपस में कंबाइन होने की कैपेसिटी या आपस में कंबाइन होने की प्रॉपर्टी को ही कैटिनेशन कहा जाता है. आपने देखा ही था ना, ऑक्सीजन ऑक्सीजन कंबाइन होते हैं कि नहीं होते कोवेलेंट बॉन्ड के थ्रू. ठीक है, देन नाइट्रोजन भी कंबाइन हो रहे थे, लेकिन ये आपके कैटिनेशन नहीं है. कैटिनेशन मतलब होता है अपने में ही कंबाइन होकर कई लंबी सी चेन बनाना, एंड वो बहुत ही स्टेबल होती है. ठीक है, लंबी लंबी चेन बनाना. ठीक है, ऑक्सीजन जो है वो केवल यहाँ पर एक ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हो रहा है, नाइट्रोजन भी यहाँ पे एक नाइट्रोजन के साथ कंबाइन हो रहा है. बट ये कैटिनेशन बहुत ही खास प्रॉपर्टी हो जाती है कार्बन की, क्योंकि कार्बन 18, 20, 100, 200, 300, 400 कार्बन के साथ कंबाइन होकर आपका बहुत बड़ी चेन बना सकता है. एंड इस तरह का फीचर किसी भी और एलिमेंट में नहीं देखने को मिलता. कैटिनेशन की प्रॉपर्टी केवल और केवल कार्बन के लिए है. ठीक है, तो कार्बन आपने डायमंड देखा था. ठीक है, डायमंड एलोट्रॉप्स में मैंने बताया था, उसमें इनफाइनाइट अमाउंट ऑफ कार्बन प्रेजेंट होते हैं. ठीक है, वो चेन एक स्ट्रक्चर बनाता है जिसको हमने बोला था रेगुलर
ट्रायंगुलर टेट्राहेड्रॉन। सिमिलरली ग्रेफाइट में एक कार्बन 3 कार्बन के साथ कंबाइन था, हेक्सागोनल रिंग बनाई थी, है ना, हेक्सागोनल रिंग थी ना। तो इस तरह से कार्बन कार्बन आपस में कंबाइन होकर बहुत ही लंबी चेन बनाते हैं एंड स्ट्रॉन्ग होती है। हम कहते हैं ना कोई भी चीज़ अगर बहुत लंबी बन जाए तो उसकी जो स्ट्रेंथ होती है वो घट जाती है, लेकिन यहाँ पे वो केस नहीं है। कार्बन के जो भी कंपाउंड बनते हैं वाया कैटिनेशन वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग भी होते हैं, बहुत ही लंबे भी होते हैं, क्योंकि कार्बन को 4 इलेक्ट्रॉन्स की रिक्वायरमेंट होती है एंड उसके जैसे ही दूसरे कार्बन को भी 4 इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट है। तो जब कार्बन कार्बन मिल जाएंगे तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाते हैं, ठीक है। एंड सिर्फ केवल कार्बन ही नहीं, बहुत सारे दूसरे एलिमेंट के साथ भी कार्बन कंबाइन होता है, ठीक है। तो ये एक खास फीचर है आपका कार्बन का, ठीक है। ये 2 फीचर आप याद रखिएगा, जब भी आपसे प्रॉपर्टीज ऑफ कार्बन बोली जाए 2 नंबर में आती है तो आपको इन दोनों को ही लिखना होगा, ठीक है। ये इसकी मेन प्रॉपर्टी है, कैटिनेशन एंड टेट्रावैलेंसी, ठीक है। तो देखिए कैटिनेशन क्या है, द प्रॉपर्टी ऑफ सेल्फ कॉम्बिनेशन ऑफ कार्बन एटम, ठीक है, टू फॉर्म लॉन्ग, बहुत ही लंबी जाती है। जैसे कि हमने फुलरीन पढ़ा था ना, बकमिंस्टर फुलरेंस, उसमें कार्बन का कितनी संख्या थी 60, यानी कि एक उस स्फेरिकल फुटबॉल शेप स्ट्रक्चर में 60 कार्बन प्रेजेंट थे। वो तो सबसे लोएस्ट अमाउंट है। डायमंड में तो इन्फानाइट होता है, ग्रेफाइट में भी इन्फानाइट है, क्योंकि हम उसे काउंट ही नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं जो कार्बन होता है वो आपस में कंबाइन होकर बहुत ही लंबी एंड स्टेबल चेन बनाता है कार्बन कंपाउंड की, एंड इसी प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं कैटिनेशन। नो अदर एलिमेंट एग्जिबिट कैटिनेशन टू द एक्सटेंट लाइक कार्बन। कोई दूसरा एलिमेंट इस एक्सटेंट तक आपकी प्रॉपर्टी को एग्जिबिट नहीं कर रहा है, कार्बन ही है जो इतनी लंबी लंबी चेन बनाकर उसको स्टेबल रख रहा है। जैसे सिलिकॉन है, ठीक है, यहाँ पे एक एग्जांपल भी दिया हुआ है कि सिलिकॉन कैन ऑल्सो शो कैटिनेशन बट शॉर्ट चेन्स। यहाँ भी जो चेन बनेगी वो कार्बन की तरह लंबी नहीं है, केवल 8 सिलिकॉन की चेन बनती है, एंड वो भी कैसी होती है, वीक बॉन्डिंग होती है एंड अनस्टेबल होती है। तो देखो एक तो वैसे ही शॉर्ट है, वीक बॉन्ड होता है एंड अनस्टेबल होता है, तो कार्बन जैसा कोई नहीं है, तभी हमने इसको प्योरली बोला कार्बन का है ये फीचर कैटिनेशन का, क्योंकि बाकी सारे इसकी तरह इसके लेवल पर नहीं है, ठीक है। तो ये हमारा वर्सेटाइल नेचर ऑफ कार्बन था, यहीं पर खत्म होता है। नेक्स्ट स्लाइड में पढ़ेंगे होमोलोगस सीरीज को। सो नाउ होमोलोगस सीरीज, देखिए होमो मतलब होता है सेम, ठीक है। तो यहाँ पर सिमिलर कंपाउंड की एक सीरीज बनाई जाती है। देखो ऑर्गेनिक कंपाउंड में तो बहुत सारे कंपाउंड्स हैं, ठीक है, तो उनको हम क्या करते हैं, पहले बहुत सारी स्टडी करी, ठीक है, उनकी प्रॉपर्टीज को देखा कि हाँ इन दोनों कंपाउंड की प्रॉपर्टी सेम है एंड इन दोनों की डिफरेंट है, देन इसका एंड इस कंपाउंड का मिल रहा है। तो इस तरह से साइंटिस्ट ने बहुत सारी स्टडी करी एंड देन जाकर उन्होंने फाइनली एक सीरीज को क्रिएट किया है ताकि स्टडीज और इजी हो सके, ठीक है। पहले तो हमें ये सीरीज पता नहीं थी, तो हमने क्या किया, खुद से ही क्रिएट किया। जैसे कि उन्होंने एक ग्रुप बनाया एल्केन नाम से, एंड एल्केन में जितने भी आपके सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स थे उसको रखा, ठीक है। हाइड्रोकार्बन मतलब होता है हाइड्रोजन एंड कार्बन, ठीक है। तो सैचुरेटेड का मतलब है कि उसमें एक सिंगल बॉन्ड है, तो जितने भी आपके हाइड्रोकार्बन थे जिसमें सिंगल बॉन्ड था उसको उसमें डाल दिया। क्यों? क्योंकि उनकी प्रॉपर्टीज जो थी वो सिमिलर थी, केमिकल प्रॉपर्टीज सेम थी एंड फिजिकली भी वो काफ़ी रिजेंबल कर रहे थे, तो उनको एक पर्टिकुलर ग्रुप में डाल दिया एल्केन में, ठीक है। देन उन्होंने देखा अल्कोहल को कि हर किसी की स्मेल जो है एक काइंड ऑफ सिमिलर है, फिजिकली वो एक जैसे दिख रहे हैं एंड केमिकली भी सेम प्रॉपर्टी शो कर रहे हैं, तो उनको उन्होंने पूरे अलग सेपरेट ग्रुप में डाल दिया अल्कोहल, ठीक है। तो इस तरह से कई सारी सीरीज ऑब्टेन की गई हैं एंड होमोलोगस क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि उसमें जितने भी मेंबर्स होंगे वो सेम होंगे। सेम किस वे में? प्रॉपर्टीज के मामले में, ठीक है। कुछ सिमिलैरिटीज वो एग्जिस्ट करते होंगे तभी तो उनको एक ही सीरीज में रखा गया है, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपके घर में 10 तरह के लोग हैं, ठीक है, एंड कुछ उसमें से 3 लोग जो हैं उनको पिज़्ज़ा पसंद है एंड 3 लोगों को आपका बर्गर पसंद है, तो हमने 2 कैटेगरीज बना दिया, एक ग्रुप ए एक ग्रुप बी, ग्रुप ए फॉर पिज़्ज़ा लवर्स एंड ग्रुप बी फॉर बर्गर लवर्स, ठीक है। तो सेम केस है,
इनकी भी यहाँ पर कुछ प्रॉपर्टीज देखी जाती हैं एंड जैसे ये प्रॉपर्टीज मैच होती हैं तो उनको ग्रुप में डाल दिया जाता है। ठीक है, तो इस तरह के 6-7 ग्रुप बने हुए हैं, सीरीज बनी हुई है जिनको आप पढ़ोगे आगे। ठीक है, 11th क्लास में, हायर क्लासेस में, यहाँ तो आपको कैजुअली इंट्रोडक्शन दिया गया है। ठीक है, तो देखिए होता क्या है, अ होमोलोगस सीरीज इज अ ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड। ये एक ग्रुप होता है ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का एंड यहाँ पे जब हम बात कर रहे हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड्स तो बेसिकली हाइड्रोकार्बन्स की बात हो रही है। हाइड्रोकार्बन्स मतलब वो ऑर्गेनिक कंपाउंड जो कि हाइड्रोजन एंड कार्बन से मिलकर बने हैं। ठीक है, तो देखिए होमोलोगस सीरीज इज अ ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड हैविंग, उनका सिमिलर स्ट्रक्चर होता है। जैसे सिंगल बॉन्ड है तो सब में सिंगल बॉन्ड होगा, डबल बॉन्ड है तो सब में डबल बॉन्ड होगा, ट्रिपल बॉन्ड है तो सब में ट्रिपल बॉन्ड होगा। तो स्ट्रक्चर भी उनका सिमिलर ही होता है एंड केमिकल प्रॉपर्टीज भी सिमिलर ही होती हैं। अगर एक हवा में बर्न होकर कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस कर रहा है तो बाकी सारे भी वही करेंगे, नो मैटर व्हाट। ठीक है, तो उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज भी सिमिलर है, तभी तो उनको एक ग्रुप में रखा जा रहा है, क्योंकि उन्होंने यही सारे साइंटिस्ट ने यही सारे फीचर देखे होंगे एंड तभी उनको एक ग्रुप में डाला था। ठीक है, तो देखिए हैविंग सिमिलर स्ट्रक्चर एंड सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज, तो ये दोनों लाइन को आप अंडरलाइन कर लीजिए। ठीक है, जब आप पेपर में भी लिखेंगे तो इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा कि सिमिलर स्ट्रक्चर होता है एंड सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज होती हैं, तब जाकर उनको एक होमोलोगस सीरीज में ऐड ऑन किया जाता है। एंड प्लस उसमें हर एक मेंबर, जैसे कि मान लीजिए 7 मेंबर हैं तो हर दूसरा मेंबर पहले मेंबर से CH2 में डिफर करेगा। मैंने कहा ना हाइड्रोजन एंड कार्बन का ही एक कंपाउंड होता है हाइड्रोकार्बन, तो वो दोनों एक दूसरे से किस में डिफर करेंगे, CH2 में। अभी आपको मैं एक एग्जांपल से समझाऊंगी, चिंता मत करिए। ठीक है, तो देखिए इन विच द सक्सेसिव कंपाउंड, जो आगे वाला कंपाउंड है वो पीछे वाले कंपाउंड से CH2 में डिफर करेगा। ठीक है, देखो कैसे, जैसे मान लो ये एल्केन है। ठीक है, ये एल्केन का यहाँ दिखाया गया है, देखो लिखा भी हुआ है होमोलोगस सीरीज ऑफ एल्केन। ठीक है, नाउ एल्केन में आपका मान लीजिए सबसे पहला मेंबर है, इसमें लिखा है CH4। ठीक है, एंड दूसरा मेंबर है C2H6। ठीक है, तो जरा इसको सब्ट्रैक्ट करो। मैंने कहा ना सक्सेसिव कंपाउंड जो है, यानी कि आगे वाला कंपाउंड पीछे वाले से CH2 ग्रुप में ज्यादा होगा। ठीक है, डिफर करेगा। तो जरा देखो C2H6 को CH4 से माइनस करो, 6 - 4 2, तो यहाँ हो गया CH2 एंड 2 माइनस यहाँ पे एक ही कार्बन हुआ ना, तो 2 - 1 1, तो यानी कि CH2। देखो सही है कि नहीं, जो सक्सेसिव मेंबर है वो पहले वाले से CH2 में डिफर करता है। सिमिलरली देखो यहाँ पर ये 3 नंबर वाला कार्बन, ठीक है, तो 3 नंबर वाले कार्बन को 2 से माइनस करो, तो 3 - 2 1 एंड 8 - 6 2, अगेन CH2। ठीक है, सिमिलरली ये देखो 5 में से 4 गया 1, यानी एक कार्बन, 12 में से 10 गया 2, यानी कि CH2। तो हर एक सक्सेसिव आपका जो मेंबर होगा वो पिछले वाले से CH2 में डिफर करेगा। ठीक है, एंड इस कंपाउंड की इस सीरीज की खास बात क्या होती है, कैसे बनाया जाता है। इसमें कार्बन को हम 1 से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, कार्बन की संख्या होती है 1 एंड हाइड्रोजन की संख्या होती है 2 एंड फिर उसको बढ़ाया जाता है। ठीक है, जैसे कार्बन 1 था उसकी फिर उसको 2 कर देंगे, फिर 3 4 5 6, लेकिन हाइड्रोजन को हम 2 के मल्टीपल में बढ़ाते हैं। जैसे कार्बन था तो 1 कार्बन, 2 कार्बन, 3 कार्बन, एंड हाइड्रोजन को 2 4 6 8 10। तो यहाँ पर जो इनका सक्सेसिव मेंबर्स होते हैं वो बढ़ते कैसे, वो भी ध्यान दीजिएगा। कार्बन को तो एज सच जैसे सीरियल नंबर चलता है वैसे बढ़ाइएगा, 1 2 3 4 5 6, एंड हाइड्रोजन को 2 के मल्टीपल में, पहले 2 फिर 4 फिर 6। तो ज़रा आप इस डायग्राम पे फोकस करिए। देखो पहला जो मेंबर है वो कार्बन एटम में देखो कितना, उसमें सीरियल नंबर के अकॉर्डिंग 1 कार्बन एटम रखा है। अगर 1 कार्बन एटम है तो उसमें आपका 4 वो है, कितने हाइड्रोजन। अच्छा 4 क्यों है, क्योंकि कार्बन को स्टेबल होने के लिए कितने चाहिए रहते हैं, 4 ही चाहिए रहते हैं ना इलेक्ट्रॉन्स, तो 4 हाइड्रोजन लगे हुए हैं। ठीक है, तो अगर आपको डाउट हो रहा है कि यहाँ पे CH2 क्यों नहीं, CH4 क्यों है, क्योंकि 1 कार्बन रिक्वायर्स 4 इलेक्ट्रॉन्स।
ठीक है, तो यहाँ पे CH4 है, तो सबसे पहला जो मेंबर होगा एल्केन का उसमें एक कार्बन होगा एंड 4 आपके हाइड्रोजन। अब सीरियल नंबर चलाते जाइए आप लोग, ठीक है, जैसे एक कार्बन था तो अब 2 कर दीजिए, एंड मैंने बताया था कि हाइड्रोजन को 2 के मल्टीपल्स में, तो पहला नंबर था 4, तो दूसरा कितना हो जाएगा 6, 4 + 2 करो 6, ठीक है, एंड देन तीसरे मेंबर में 3 कार्बन हो जाएंगे एंड हाइड्रोजन 2 में, ठीक है, देखो 1 कार्बन, 2 कार्बन, 3 कार्बन, 4 कार्बन, 5 कार्बन, तो ये तो आपका सीरियल वाइज चल रहा है, लेकिन यहाँ पे हाइड्रोजन देखो पहले 4 थे, फिर इसमें +2 ऐड कर दिया 6, +2 ऐड किया 8, +2 ऐड किया 10, तो इस तरह से आपकी सीरीज बढ़ती जाती है। आप इसको जितना चाहे बढ़ा सकते हो, यहाँ तो केवल 5 तक है, आप इसको 10, 12, 15 तक कर सकते हो, ठीक है, तो इस तरह से आप किसी भी होमोलोगस सीरीज को क्रिएट कर सकते हो, ठीक है, तो एल्केन में आप 20 तक जा सकते हो, आपका मन, क्योंकि कोई फिक्स रूल नहीं है कि केवल 20 तक होते हैं, बहुत सारे कंपाउंड है, ठीक है, तो देयर इज नो फिक्स रूल। जैसे आपके लेवल पे अगर आपको ये पूरा पढ़ना होता तो आपको हेक्सेन तक पढ़ाया जाता, ठीक है, एंड जैसे मैं पढ़ाती तो मैंने आपको 10 तक कार्बन पढ़ाया होता, ठीक है, तो अभी आपको नोमेनक्लेचर पढ़ना नहीं है, तो बस इन जनरल आप याद कर लीजिए 5 तक, ठीक है, एंड नाम भी देख लीजिए, देखो ये 1 कार्बन है तो उसको मीथेन बोलते हैं, 2 कार्बन होता है तो इथेन, 3 कार्बन होता है प्रोपेन, 4 कार्बन होता है ब्यूटेन एंड 5 होता है तो पेंटेन, ठीक है, एंड इनकी प्रॉपर्टी क्या है, सब में सिंगल बॉन्ड होता है, ठीक है, देखो ये मीथेन का स्ट्रक्चर, सिंगल बॉन्ड विद H, सिंगल बॉन्ड विद H, सिंगल बॉन्ड विद H एंड सिंगल बॉन्ड विद H, ठीक है। अब एल्कीन बनाना है तो यहाँ पर इस कार्बन के साथ एक और कार्बन अटैच कर दो, ठीक है, बाकी की वैलेंसी उसकी फिलअप कर दो, देखो एक बॉन्ड तो बन गया, यानी एक इलेक्ट्रॉन तो गया, अभी भी बचे हैं 3, तो उसको हाइड्रोजन से लिंक कर दो, ठीक है, इस तरीके से, देखो गिनो कितने, 1 2 3 4 5 6 एंड 2 कार्बन, ये देखो C2H6 इथेन, सही बैठ रहा है कि नहीं। फिर अगर आपको 3 कार्बन बनाना है तो फिर यहाँ पे कार्बन लगा दीजिए एंड फिर उसकी 3 वैलेंसी को सेटिस्फाई करिए, सिमिलरली 4 पर ऐसे, फिर उसकी 3 वैलेंसी, तो इस तरह से आपकी चेन लंबी लंबी बढ़ती जाती है, ठीक है। नाउ वी विल डिस्कस द जनरल फॉर्मूला ऑफ एल्केन्स, ठीक है, जैसे कि ये वाला मेथड है, जैसे मैंने इसमें बताया ना कि कार्बन को आपको सीरियल नंबर लेकर चलना है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 कितना भी लेते रहो, एंड देन हाइड्रोजन को +2 करते जाओ, जैसे कि पहला मेंबर था उसमें कितने थे, 4 थे, तो दूसरे में 4 + 2, ठीक है 6, फिर तीसरे में 6 + 2 8, चौथे में 8 + 2 10, लेकिन ये बच्चों को काफ़ी कंफ्यूजिंग लग सकता है, तो उसके लिए हमने एक जनरल फॉर्मूला ही क्रिएट कर दिया है, ठीक है, कि चाहे कितने भी आपसे कार्बन बोले, जैसे कि एग्जाम में आ गया कि कार्बन की संख्या 15 है, बताइए उसका फॉर्मूला क्या होगा, ठीक है, तो आप क्लियरली निकाल लोगे ना इस फॉर्मूले से। तो यहाँ पे एल्केन का जनरल फॉर्मूला दिया गया है विच इज CnH2n+2। नाउ व्हाट इज n? इट इज अ नंबर ऑफ कार्बन एटम्स। आपको एग्जाम में कार्बन एटम की संख्या दी जाएगी एंड आपको वो फॉर्मूला बनाना रहेगा, ठीक है। जैसे कि मैंने आपसे बोला कि बताइए कार्बन की संख्या है 20, फॉर्मूला बताइए उस एल्केन का क्या होगा, तो आप देखो ये फॉर्मूले से C20 लिखा है, ठीक है, एंड यहाँ पे H देखो 2n लिखा है, 2 × n, n मतलब है नंबर ऑफ कार्बन एटम, कितने थे 20, तो 2 × 20 + 2, तो 2 × 20 दैट इज 40 एंड यहाँ पे 2 को प्लस कर लो तो 42, C20 एंड H42। तो ये हमारा बेनिफिट हो जाता है अगर हमें कार्बन का नंबर बहुत ही ज़्यादा दिया गया हो, ठीक है, जैसे कि 5 तक है तो हम खुद ही से कैलकुलेट कर लें, लेकिन अगर हमें 20-25 दे दिया गया तो कैसे बताएंगे कि क्या फॉर्मूला रहेगा, तो आप वहाँ पे जनरल फॉर्मूला डायरेक्टली पुट करके अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये 20 नंबर की कार्बन है, दैट इज 20 कार्बन आपस में कंबाइन होकर एक चेन बना रहे हैं, ठीक है, एंड ऐसे बहुत लंबी लंबी चेन बनती है, ठीक है, ये तो बहुत ही बेसिक है, ठीक, बहुत लंबी लंबी चेन बनती है कोल में, पेट्रोल में, डीजल में, बहुत लंबी लंबी CNG में, ठीक है। तो जितने भी आपको कॉम्प्लेक्स कार्बन ऑर्गेनिक कंपाउंड देखने को मिलेंगे सब में कार्बन की चेन बहुत ही लंबी लंबी होती है, ठीक है। तो ये आपका पहला जनरल फॉर्मूला है। नेक्स्ट स्लाइड में और भी जनरल फॉर्मूलाज लिखे हुए हैं, जैसे देखो आपके लेवल पर आपको एल्डिहाइड, एल्कोहल,
देन कार्बोनिक एसिड, एल्कीन, एल्काइन पढ़ने हैं, ठीक है। इस साल तो नहीं, लेकिन अभी जब आप हायर क्लास में भी जाओगे तो ये पढ़ना रहेगा। तो इन जनरल इनका जनरल फॉर्मूला क्या होता है, क्योंकि ये कंपटीशन में बहुत पूछा जाता है। अगर आप आईआईटी या नीट की तैयारी करेंगे तो उसमें बहुत पूछा जाता है जनरल फार्मूला या उससे रिलेटेड क्वेश्चन। तो इसीलिए मैं अभी आपको सजेस्ट करूँगी कि ये आप याद रख लें। देखो एल्केन हमने पढ़ ही लिया है, CnH2n+2। एल्कीन का उससे भी ज़्यादा इजी होता है CnH2n, ठीक है। अच्छा, एल्कीन का डिफरेंस क्या है? इसमें होता है डबल बॉन्ड। एल्कीन में होता है सिंगल बॉन्ड, एल्कीन्स में डबल बॉन्ड, एल्काइंस में ट्रिपल बॉन्ड होता है, ठीक है। तभी इनका फॉर्मूला डिफरेंट है। एल्केनॉल्स में क्या होता है? यहाँ लगा हुआ होता है C के साथ OH, ठीक है। एल्कोनोइक एसिड में क्या होता है? COOH, कार्बोनिक एसिड, ठीक है। एल्केनल्स में कितना होता है? C डबल बॉन्ड OH, ठीक है। इस तरीके से होता है, ठीक। तो ये आपके डिफरेंट होमोलोगस सीरीज है। कितनी है? 1 2 3 4 5 6, 6 होमोलोगस सीरीज हैं, ठीक है। एंड इसको आप याद कर लीजिए, इसका जनरल फॉर्मूला, ठीक है। CnH2n+2 फॉर एल्केन्स, ठीक है। यहाँ पे C नहीं लिखा है, H होना चाहिए, ठीक है। इसको करेक्ट कर लीजिएगा, H, CnH2n, फिर एल्काइंस में CnH2n-2, देन यहाँ पर CnH2n+1 OH, देन C4H2n+1 COOH एंड CnH2n+2 CHO, ठीक है। तो अगर आप चाहो तो इसमें ये तीनों जो है स्किप भी कर दो, लेकिन ये स्टार्टिंग के 3 तो आपको कंपलसरी याद करने हैं, ठीक है। इसको आप अपने हायर क्लासेस में याद करिएगा, बट अभी फिलहाल के लिए इन तीनों को जरूर याद रखिएगा, एल्केन, एल्कीन एंड एल्काइंस। सो विद दिस हमारा ये चैप्टर यहीं पर ख़त्म होता है। एंड अगर आप क्लास 11th में साइंस परस्यू कर रहे हैं तो इस चैप्टर का पूरा वर्जन हमने अरविंद एकेडमी ऐप पे डाला हुआ है, आप वहाँ पर इसको देख सकते हैं अगर आप 11th में साइंस परस्यू कर रहे हैं। अदरवाइज जितना सिलेबस रिड्यूस हुआ है आप उतना ही पढ़ लीजिए, आपके लिए बेस्ट है। लेकिन अगर आपको 11th में साइंस लेनी है, दैट मीन्स केमिस्ट्री, फिजिक्स एंड बायोलॉजी या मैथ्स, तो मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूँगी कि आप इस चैप्टर को, एटलीस्ट इस चैप्टर को पूरी तरह से देखिएगा, ठीक है। हम जब इस चैप्टर को पढ़ाएंगे तो पूरा पढ़ाएंगे एंड आपके अरविंद एकेडमी ऐप पे ये पूरा चैप्टर पढ़ेगा, ठीक है। तो आप वहाँ से जाकर इसको पूरा देख सकते हैं अपनी एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए, क्योंकि यहाँ पर आपको बेसिक बताया जाता है। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप इसको देखें पूरी तरह से। इन केस अगर आपको साइंस लेनी है तो, एंड अगर आपको नहीं लेनी है तब तो आप यहीं तक इसको स्टॉप कर सकते हैं। सो विश यू ऑल द वेरी बेस्ट एंड हैव अ वेरी गुड डे।